हेलो दोस्तों। तो बताइए कैसे हैं आप लोग, क्या खाए क्या पिए, कहाँ कहाँ ये मेरा वीडियो जा रहा है, कमेंट करिए। मेरा वीडियो कहाँ तक जा रहा है कमेंट करके बताइए। कहाँ तक मेरा वीडियो जा रहा है, सही में बोल रहे हैं दोस्तों, कमेंट करिए। ये दुनिया ख़त्म हो रहा है आस्ते आस्ते, ये सभी को पता है कि 2025 में दुनिया ख़त्म शुरुआत हो गया है। भगवान तो अपने ऊपर कभी अछलंग नहीं लेते हैं, जितना अछलंग होता है सब मनुष्य के ऊपर फेंक देते हैं। लेकिन ये दुनिया ख़त्म हो रहा है, क्या हुआ, ये सब अपने में मारा मारी काटा कूटी सब हो रहा है। कोरोना गया, प्रयागराज गया, लड़ाई हुआ, मने जितना मने साल भर के अंदर में मने का हुआ, मने पृथ्वी पर इतना दंगा फसाद लड़ाई मारा पीटी। अब लास्ट में जब दुनिया ख़त्म होता है तो अपने आप में अब काटा काटी शुरू हो गया है दोस्तों। सबका मन यहाँ पर अपने आप को खतरा महसूस हो रहा है, सबका मन में खतरा महसूस हो रहा है। ये ना कि किसी से झगड़ा हुआ है या झगड़ा हो रहा है कि झमेला हुआ है तो इससे लेके खतरा महसूस हो रहा है, नहीं। अपने दिल से पूछिए, सभी का दिल में एक खतरा अपने आप महसूस हो रहा है, क्योंकि ये दुनिया ख़त्म हो रहा है। बाय दोस्तों, गुड नाइट। फिर अगले वीडियो में